सुपर कोच बस बॉडी हरियाणा रोहतक से भैया हमारा फूड का काम है। ये हमारी छोटी सी एक गैरेज है। ये 6x9 है, वो 6x10 है, वो 8x5.5 है टाटा एस पे। ये 6x16 है। ये बाइक के लिए 3.5x6, वो भी 3.5x6, वो ACP में है, ये लोहे में। वो बर्नर बना दिए। अब इस गाड़ी के बारे में बात करते हैं। ऐसी टाटा एस गाड़ी पे 6x13 फीट। ये गाड़ी की मेन लाइट हैं दोनों, सामने मिरर, साइड मिरर, ये भी साइड मिरर। ये इसका मेन पल्ला, ड्राइवर सीट, और गाड़ी की एंट्री यहीं से होगी। ये बर्नर साइड बाहर निकल जाती है 10 इंच तक। ये 3 बर्नर मांगे थे इस भैया ने, एक साइड हमने 3 बर्नर दे दिए। ऊपर एडजस्ट फैन, ये बैक साइड का है। ये भी पल्ला खुलने वाला है, खुल जाएगा। इसमें एक स्टैंड लगेगा इनका, जो मटेरियल दिखाने के लिए है, इनमें लगेगा। मैं दिखाऊंगा आपको भी। ये पल्ला भी खुल जाता है। ये गाड़ी की बैक है, ये गाड़ी की बैक है। ऊपर 100 लीटर का वाटर टैंक है। ये बैक बत्ती और सेंसर, बैक बत्ती और सेंसर। अब ये पल्ला भी खुलने वाला है इनका। मिरर में है, क्योंकि बड़ा मिरर हो जाता है ना, जो पार्टीशन कर देते हैं ताकि शीशा जल्दी से ना टूटे। ये भी इनकी बर्नर साइड है। इस भैया के 4 बर्नर रेगुलर चलते रहते हैं। 10 इंच, 10.5 इंच तक, 11 इंच तक बाहर निकल आती है। ये काउंटर साइड बोली जाती है गाड़ी की। ये भी मिरर है पार्टीशन में, साइड मिरर। ये टाटा एस गाड़ी पे है 6x13 फीट। अब इसका अंदर से भी इंटीरियर दिखाता हूँ मैं। सुपर कोच बस बॉडी हरियाणा रोहतक। मोबाइल नंबर है 870878 87517। अब ये गाड़ी की एंट्री है। ये ड्राइवर सीट होती है, ड्राइवर सीट ऐसे। उसके नीचे इन्वर्टर रखा जाएगा और उसके नीचे बैटरी आ जाएंगी आपकी। यदि थोड़ी सी ट्यूबलर बैटरी से छोटी होती है वो आ जाएंगी आराम से, बड़े प्यार से आती है इसमें। ये फ्रीज के लिए स्पेस है, यहाँ पे डबल फ्रीज भी आ सकता है आपका। बड़ा फ्रीज लेना चाहो तो बड़ा फ्रीज भी। अब ये रैक है, पूरा 13 फुट का रैक है। फिर वो रैक बैठ, फिर ये रैक आ जाता है। तो इस गाड़ी के अंदर की बात करते हैं। ये बर्नर साइड होती है, काउंटर साइड होती है। इस भैया ने काउंटर साइड ख़त्म कर लिया अपनी। ये इसकी डोंगी कटिंग है, तो डोंगे आएंगे इसके अंदर, 3 डोंगे बनेंगे। ये कटिंग के लिए स्पेस कह लो, कटिंग के लिए स्पेस ये भी है। इसका बाहर पल्ला खुलने वाला नहीं, ये सिंक आ गया। 100 लीटर का वाटर टैंक ऊपर है। इसमें डीप फ्रायर भी आ सकता है, इसके लगवाना चाहिए तो। सुपर कोच बस बॉडी हरियाणा रोहतक। नीचे वाटरप्रूफ, पहले फाउंडेशन, फिर उसके ऊपर वाटरप्रूफ प्लाई, उसके ऊपर ये। अब जो फिल्टर खोलना है गाड़ी का इसके अंदर आता है, या मशीन का कोई भी काम करवाना है टाटा इसका, सर्विस कराना है, तब यहाँ से भी काम हो जाता है। ये फोल्डर मैनिपुलेट होता है हमारा। MC स्विच सॉकेट, वो फ्रिज के लिए स्विच सॉकेट, वो पंखे के लिए स्विच सॉकेट, एक्स्ट्रा स्विच सॉकेट मिलेंगे। एक कनेक्शन में नहीं, आप पीछे भी कर दिया इसका। ये कमर्शियल सिलेंडर बॉक्स है। कमर्शियल सिलेंडर बॉक्स इसके नीचे आएगा, ये हट के, ये हट जाता है। फोल्ड अवेलेबल दे रखे हैं, हटाना चाहो तो हटा लो। और इसके नीचे कमर्शियल सिलेंडर बॉक्स, सिंक का बाहर कनेक्शन निकाल दिया हमने। सुपर कोच बस बॉडी हरियाणा रोहतक। मोबाइल नंबर है 870878 87517।